अयोध्या सुल्तानपुर सीमा पर उस समय मचा हड़कंप जब पुलिस ने बोलेरो गाड़ी रोककर ताबड़तोड़ की फायरिंग किया। एनकाउंटर। आतंकवादी की सूचना पर कोतवाली बीकापुर पुलिस ने 2 लोगों को किया धराशायी। अयोध्या पुलिस ने किया था मॉक ड्रिल में ही मचा हड़कंप। कोतवाली बीकापुर के जनपद की सीमा पर जमौली गांव के पास किया गया मॉक ड्रिल। देखिए ये खास रिपोर्ट। छोड़िए।